નમસ્કાર દર્શક મિત્રો આપ જોઈ રહ્યા છો સાઈ ગ્રુપ મીડિયા છ વાગે રાંધેર વિસ્તારમાં રામનગર ખાતે સંતોષ બેકરી પાસેથી મોપેડ લઈ પસાર થઈ રહ્યો હતો ત્યારે કારની ટક્કર લાગતા ઘટના સ્થળે જ કિશોરનું મોત નીપજ્યું હતું કિશોરનું ઘટના સ્થળે જ મોત થતા સ્થાનિક પોલીસ દ્વારા કિશોરના મૃતદેહને પીએમ સિવિલ હોસ્પિટલ ખસેડી કિશોરની ઓળખ કરવા તજવીજ હાથ ધરવામાં આવી હતી મૂળ નેપાળનો વતની સોળ વર્ષીય કિશોર પ્રકાશ નાનપુરા મટકા ચા ની દુકાનમાં કામ કરતો હોવાની પરિવારે હકીકત જણાવી હતી તો બાવીસ ફેબ્રુઆરીએ વહેલી સવારે કિશોર દુકાનના કામથી દુકાન માલિકની મોપેડ લઈ સામાન લેવા જતો હતો ત્યારે અકસ્માત સર્જાયો હતો અને કિશોરના મૃતદેહનું પીએમ થઈ ગયા બાદ પરિવારના લોકોને જાણ થતા તેઓ સિવિલ હોસ્પિટલ પહોંચ્યા હતા જ્યાં પરિવારે દુકાન માલિક સામે ગંભીર આક્ષેપ કર્યા છે તો આવો જાણીએ સમગ્ર બાબતે મૃતકનો પરિવાર શું કહે છે और कल की बात है शनिवार था सुबह रोज की तरह तीन महीने से वो जा रहा था काम पे उसके नी अरेस्ट घर पे ही था और जॉब पे जॉब वर्क से जाता था काम पे सुबह सुबह तो उनका काम तो सिर्फ हेल्पिंग का ही था पर उन्होंने ऐसा था कि वो इधर से दूर तक कहीं पे उनको मटेरियल के लिए भेजा जाता था गाड़ी लेके और वो अंडर एज था फिफ्टीन या फोटीन का था और उनको विदाउट लाइसेंस और इतने सारे नियम होने के बाद भी उनको ऐसे भेज दिया जाता है दूर तक और उधर से रोज़ सामान लाने के लिए ऐसा तीन महीने से कंटिन्यू हो रहा था को और इसी टाइम पे सुबह साढ़े सात आठ बजे में भी ऐसे टाइम पे उसका एक्सीडेंट हो गया एक्सीडेंट होने के दस या बारह घंटे बाद फैमिली को पता चला गया वो भी ओनर की तरफ से नहीं पता चला हमको हमारे किसी ग्रुप में फ़ोटो आया कि ये आपके पहचान वाला कोई लगता है उसमें से कोई है उधर से हमको पता चला उसके बाद ओनर का फ़ोन आया कि आपका पर्सन कोई भी ऐसे ऑफ हो गया है तो उसकी बॉडी सिविल में है ऐसे करके उनको हम हमारे पास आया तो उन्होंने उनकी कोई भी जवाबदारी नहीं दिखाई कि हुआ हुआ ठीक है पर उनको उनकी फर्ज समझ के फैमिली को जान करनी चाहिए थी दो घंटे के बाद इधर सिविल में लाया गया सब कुछ पोस्टमार्टम होने के बाद रात को हमको बताया गया कि ऐसा हुआ है जी मरने वाले का नाम क्या उसकी उम्र क्या है नाम उनका है प्रकाश भरत भाई बीके उम्र चौदह से पंद्रह साल के बीच में पंद्रह साल का है वो ये घटना कहाँ पे हुई घटना हुई है रांदेर विस्तार में समथिंग उधर ही आजू बाजू में कहीं पे हुआ है अभी पुलिस अधिकारी ने हमको इतना नहीं बताया कि बातों में ही है और ओनर खुद भी इधर आए नहीं है इधर अभी तक कहाँ पे वो काम करता था काम वो नानपुरा में मटका चाय करके एक शॉप है उधर काम करता था जॉब वर्क से, कितने से तीन मंथ से तीन चार। तीन चार। अभी तो जो है पहले तो उनसे चर्चा करना चाहेंगे कि आपने किस बिया में ये किया है और जो भी है उनका इकलौता बेटा है उनको क्या हक़ मिलना चाहिए उनकी मदर को वही आ सुंदर सृष्टि ने निहारवा माटे हजारों लोगों पासे दृष्टी नथी अने एत्यारित शक्य बने चारे कोई चक्षुदान करे तो तमारा स्वजनों साथे मड़ी एक सुनिश्चय लगी चक्षुदान ने परिवार ने परंपरा बना विजिट संत पुनित चक्षु बैंक रोटरी आई इंस्टीट्यूट नवसारी कॉल सेवन ज़ेरो सिक्स �